अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? सब ठीक ठाक हैं, खैरियत से हैं। सर्दियां शुरू हो गई हैं और साथ साथ नज़ला ज़ुकाम बुखार भी लोगों के शुरू हो गए हैं। तो मैंने कहा चलिए एक बड़ी ज़बरदस्त सी टिप थी मेरे पास, आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ कि जो जवान बच्चे बूढ़ों के लिए सब के लिए यकसा मुफीद है। इसमें जो इंग्रेडिएंट्स शामिल कर रही हूँ मैं वो भी सब ज़बरदस्त हैं और आप लोगों को उसके बारे में पता भी होगा। तो चलिए मैं आप लोगों के साथ शेयर कर देती हूँ। लेकिन उससे पहले कि मैं आपको इस टिप के बारे में बताऊँ, आप लोगों ने मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और आगे फॉरवर्ड करना है। सबसे पहले ये देखिए हमारे पास है फूल मखाने। आपको पता खुद भी होगा कि इन मखानों के कितने फ़वाइद हैं। इसकी जो काश्त है वो पानी में होती है, ठीक है, और ये जोड़ों, पट्ठों और हड्डियों की मजबूती के बायस है। उसके अलावा जो ये है असाबी कमज़ोरी, आयरन की कमी, दिमाग की कमी, हड्डियों की कमज़ोरी और जैसे जिस्म में दर्द होते रहता है और बालों का गिरना और इस तरह के मुख्तलिफ जो अमराज हैं उनके लिए बहुत ज़बरदस्त है। उसके बाद सेकंड है हमारे पास गुड़। गुड़ के फ़वाइद तो सबको ही पता है। गुड़ अगर दिन में 3 बार चुटकी भर, जैसे अब ये हमारे पास छोटा सा पीस है, इतना सा, ठीक है, इतना सा ले लिया जाए। ये नहीं कि पूरे वो जो डले होते हैं वो आप लोग खा लें तो उससे शुगर हो सकती है। तो 90 से ज़्यादा बीमारियों का इलाज इसमें है। और सबसे बड़ी बात इसमें एक ये है इसका बेनिफिट कि अगर गुड़ को नहार मुँह खा लिया जाए, उसके बाद 1 कप गर्म पानी पी लिया जाए, नीम गर्म पानी, तो नमूनिया और दायमी बलगम और जो खांसी होती है पुरानी वो उससे ठीक हो जाती है। अच्छा, हम जो गुड़ की चाय बनाते हैं, ठीक है ना, बड़ी ज़बरदस्त लगती है, लेकिन हम दूध में भी अक्सर गुड़ यूज़ करते हैं। तो जब दूध में हम गुड़ को मिक्स करते हैं तो उससे यह है कि दूध के जो फ़वाइद हैं और गुड़ के फ़वाइद दोनों आपके ख़त्म हो जाते हैं। ये दोनों फ़वाइद ख़त्म हो जाते हैं। तो कोशिश करें कि दूध में आप गुड़ को ना लें। और पेट की तेज़ाबियत को भी ख़त्म करता है। उसके बाद हमारे पास आ जाते हैं ये वाइट तिल, ठीक है, ये सफ़ेद तिल। सफ़ेद तिल जो है वो आँखों की तेज़ी, हड्डियों को मजबूत, मोटापा और कोलेस्ट्रॉल को ख़त्म करता है और दूध से ज़्यादा इसमें कैल्शियम होता है और ये गोश्त का नेमुल बदल भी है। उसके बाद आ जाते हैं हम अपनी अगली इंग्रेडिएंट्स जो कि है सौंफ। ये है हमारे पास हरी सौंफ, ठीक है, हरी सौंफ। इसमें जो है दिमाग और नज़र की कमज़ोरी, मोटापा, बदहज़मी, गैस, पेट दर्द हो जाती है। अच्छा, हम जो गुड़ की चाय बनाते हैं, ठीक है ना, बड़ी ज़बरदस्त लगती है, लेकिन हम दूध में भी अक्सर गुड़ यूज़ करते हैं। तो जब दूध में हम गुड़ को मिक्स करते हैं तो उससे यह है कि दूध के जो फ़वाइद हैं और गुड़ के फ़वाइद दोनों आपके ख़त्म हो जाते हैं। ये दोनों फ़वाइद ख़त्म हो जाते हैं। तो कोशिश करें कि दूध में आप गुड़ को ना लें। और पेट की तेज़ाबियत को भी ख़त्म करता है। उसके बाद हमारे पास आ जाते हैं ये वाइट तिल, ठीक है, ये सफ़ेद तिल। सफ़ेद तिल जो है वो आँखों की तेज़ी, हड्डियों को मजबूत, मोटापा और कोलेस्ट्रॉल को ख़त्म करता है और दूध से ज़्यादा इसमें कैल्शियम होता है और ये गोश्त का नेमुल बदल भी है। उसके बाद आ जाते हैं हम अपनी अगली इंग्रेडिएंट्स जो कि है सौंफ। ये है हमारे पास हरी सौंफ, ठीक है, हरी सौंफ। इसमें जो है दिमाग और नज़र की कमज़ोरी, मोटापा, बदहज़मी, गैस, पेट दर्द वगैरह बीमारियों का खात्मा है। जिगर, ब्लड प्रेशर, जिल्द के मसाइल, दिल, गुर्दे, सांस, जोड़ों के दर्द वगैरह को ख़त्म करता है। उसके बाद जी हमारे पास नेक्स्ट इंग्रेडिएंट्स जो हैं वो हैं, यहाँ से देखिए आप लोगों को सही नजर आ जाएगा। हम डेली मिल्क को भी साइड पे कर देते हैं। ये हमारे पास है ड्राई फ्रूट। इसमें बादाम है, मूंगफलियाँ हैं, अखरोट है और ये छोटी इलायची। छोटी इलायची इसमें मैंने 2 अदद ली है, ठीक है, वो आपकी अपनी मर्ज़ी पे आप इस पर स्किप भी कर सकते हैं। तो उसमें छोटी इलायची के जो फ़वाइद हैं वो मोटापे को कम करती है, मुंह की बदबू को ख़त्म करती है, भूख को बढ़ाती है, ठीक है, भूख ज़्यादा लगती है। अखरोट जो है वो मछली से कम उसके फ़वाइद नहीं है। इसको खाने से कैंसर और मैदे के अमराज का ख़तरा कम हो जाता है। और जो बादाम है वो दिल, दिमाग को ताकत देता है और मोटापे और सुस्ती को ख़त्म करता है। अच्छा जी, उसके बाद आ जाते हैं हम अपनी मूंगफलियों की तरफ और डेयरी मिल्क की तरफ। तो ये जो डेयरी मिल्क है, ठीक है, इसका मैं आपको
सबसे एंड में बताऊँगी कि ये हमने इसमें क्यों शामिल करनी है। और ये जो हमने यहाँ पे ये रैपर रखे हुए हैं ये भी, ताकि आप मेरी वीडियो को एंड तक देखें, इसको लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें। तो चलिए हम अब इसको बनाना शुरू करते हैं। तो हमने इसको साइड हमने पहले ये जो है मखाने जो हैं, ठीक है, इनको हमने हल्का सा फ्राई पैन में ना ऑयल और घी के बगैर हल्का सा इसको सेकना है। और इसी तरह सफ़ेद तिल को और जो गुड़ है इसका हमने शीरा बनाना है। और इसके अलावा छोटी इलायची और ये जो जितने भी ड्राई फ्रूट है इनको हमने मोटा मोटा कूट लेना है, सौंफ को भी, ठीक है। तो ये मैं करके फिर आपको दोबारा बताती हूँ। अब ये देखिए, ये जो हमने गुड़ था और हमारे पास जो चॉकलेट थी ना, आपको ये जो इसमें पीसीस से नज़र आ रही हैं, देखिए ये चॉकलेट्स के हैं। ये हमने बच्चों के लिए इसका फ्लेवर बनाया है कि बच्चे भी इसको खुश होकर खाएं। और ये देखिए इलायची हमने इसमें डाली थी थोड़ी सी मोटी मोटी कूट के। और ये गुड़ का हमने इसको गुड़ के हमने शीरा सा बना लिया है। उसके अलावा ये हमने जो वाइट तिल थे उनको भी भून लिया हल्का सा। ये जो हमारे पास ड्राई फ्रूट था उसको हमने मोटा मोटा क्रश सा कर लिया है। और ये हमारे मखाने हैं जिनको हमने हल्का सा भून लिया है। बिल्कुल हल्की आंच पे इसको करना कि ये जले नहीं सब चीज़ें। अब उसके बाद हमारे पास ये जो गुड़ का बैटर सा बन गया है, गुड़ का और चॉकलेट का, इसमें हम इन सब चीज़ों को मिक्स कर देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एहतियात से, इसलिए कि ये शीरा भी बहुत गर्म है। और आप ये देखें एक छोटे से बाउल से आपको कितने फ़वाइद मिलने वाले हैं। इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये इसको गरम गरम को हाथ ना लगाइएगा, वरना शीरा चिपक जाएगा हाथ पे और छाले बन जाएंगे। आप किसी चम्मच की मदद से, किसी फोक की मदद से इसको मिक्स कीजिएगा। ये देखिए अच्छे से मिक्स हो गया, ठीक है। इसको भी हम 2 मिनट ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे, फिर मैं बताती हूँ इसका क्या करना है। और फिर मैं आपको बताऊंगी कि हमने जो ये पनियाँ रखी थी इनको इसमें कैसे करना है। ये देखिए अब ये हमारे ठंडे हो गए, देखिए किससे अलग हो रही है, सब एक एक दाना हमारा ये अलग हो गया, ठीक है। ये देखिए, चाहे तो आप इसको हाथ से भी अलग कर लें, किसी चम्मच से, किसी भी चीज़ से आप इसको अलग कर सकते हैं। देखिए बड़ी आसानी से सब पीसेस अलग हो रहे हैं। अब मैं आपको बताऊंगी कि हमारा इन पनियों का क्या काम है, ठीक है। आप जो बच्चों को बाहर से महंगी महंगी चॉकलेट्स और टॉफ़ीज़ ला के देते हैं, ठीक है, तो आप ऐसे करें कि ये बना के और खूबसूरत से रैपिंग पेपर्स ले आएँ और उसमें आप इनको रैप करके रख लें। बच्चों को आप उनकी जगह, ये बेटा नई चॉकलेट आई है, नई टॉफ़ी आई है, ठीक है, इस तरह करके आपने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ये देखें ऐसे रख ली, एक रख लें, 2 रख लें, वो आपकी अपनी मर्ज़ी। देखिए कितने आराम से ये उठाई जाए। तो हम इसको रैप करके इस तरह, और जैसे टॉफ़ी होती है हम इसको रैप कर लेंगे। ये देखिए, ये बेटा देखिए एक इसमें ना 2 टॉफ़ीज़ हैं, ये खाएँ कितनी अच्छी हैं और बच्चे खुशी खुशी खाएंगे। खूबसूरत से आप उसको रैप कर दें। ये हो गई एक, ठीक है। इसी तरह हम बड़ों के लिए भी बना सकते हैं, ठीक है ना। अब जैसे हम कहीं जा रहे हैं, खांसी लगी हुई है हमें, या कोई मीठा खाने को अचानक से दिल करता है, हम उसको इसी तरह रैप करके मुझे खुद भी फ्लू हो रहा है, गला ख़राब हुआ है, तो कोई आवाज़ गड़बड़ लग रही हो या कोई चीज़ गड़बड़ लग रही हो तो उसके लिए भी आवाज़ चाहती हूँ। मेरा इसका खुद भी गला और काफ़ी जैसे बड़ा ख़राब हुआ है। ये आपकी टॉफीज़ बन गई, ये खुलती जा रही है, इसलिए अभी गर्म है ना, इसको मैं ठंडा करके रैप करती हूँ। हाँ जी, अब ये देखिए जो मैंने आपको कहा था, ये हमारा तैयार हो गया सब कुछ, ठीक है। और ये देखिए मेन चीज़ आपको मैं दिखाऊंगी, इसको डेकोरेट करना, ठीक है। आपने इस तरह, मैंने ये डेयरी मिल्क का जो रैपर था जिसमें से हमने चॉकलेट अपनी निकाली थी, ठीक है, उसमें रख दिए हैं उसको। ये कुछ गिफ्ट पेपर्स होते हैं जैसे घर में होते हैं, उनमें रैप कर ली है। ये बिद वगैरह में अक्सर आते हैं, इस तरह के थैलियाँ आती है, इस तरह के बॉक्सेस आते हैं, उसमें मैंने इनको खूबसूरत सा
पैक करके रख दिया है। जैसे आप किसी के घर जा रहे हैं तो ये सर्दियों की सौगात के तौर पे आप ऐसे बॉक्सेस में ऐसे ये बाज़ार से भी आसानी से अवेलेबल हो जाती हैं थैलियाँ सी, तो उसमें डाल के बड़ा खूबसूरत लगेगा। ठीक है, आप इसको खूबसूरत बना के अच्छे से रैप करके तो आप ये दे सकते हैं। और बच्चों के लिए तो सबसे बेस्ट है कि डेयरी मिल्क के या कोई भी आप चॉकलेट लें, किसी के रैपर हों आपके पास किसी भी चीज़ के, टॉफ़ीज़ के, चॉकलेट्स के, बिस्किट्स वगैरह के, उसमें डाल दें कि जी नहीं नया फ्लेवर है, इस तरह की चीज़ें करके आप बच्चों को ये दे सकते हैं। जैसे मर्द हज़रात सर्दी में बाहर जाते हैं तो उनके पॉकेट्स में इस तरह की आप टॉफ़ीज़ बना के जेब में रख दें। खांसी होती है, ये डस्ट से जो एलर्जी होती है, एक तो ताकत की ताकत और दूसरा सर्दियों की सौगात, और किसी को देते हुए भी बड़ा अच्छा लगेगा। तो उम्मीद करती हूँ मेरी वीडियो आपको पसंद आई होगी। कोई कमी बेशी रह गई हो तो उसके लिए माज़रत चाहती हूँ। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और अपनी दुआ में याद रखिएगा। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी वीडियो पसंद आएगी। अल्लाह हाफिज़। अच्छे अच्छे कमेंट्स कीजिएगा।